मेरा नाम तारक सरोज है। मैं भुसली हावड़ा का रहने वाला हूँ और मैं भुसली से आया हूँ। और बहुत दिन से मैं करीब 1 ईयर से मतलब खांसी का प्रॉब्लम से परेशान था और खांसते खांसते मेरा सांस भी फूलने लगता था, जो कि बहुत काम करने में मेरा परेशानी होता था। और पेपर मेड के माध्यम से मैं निचलोदा के बारे में पढ़े और निचलोदा में आए और यहाँ इलाज करवाए। इसके पहले मैं एलोपैथिक इलाज करवाए थे, लेकिन कोई फल नहीं मिला और कोई अच्छा परिणाम नहीं आया। और उसके बाद मैं निचलोदा में आया, करीब 2 महीने इलाज कराने के बाद मैं यहाँ पर 70% रिलीफ पाया हूँ और बहुत आराम से हूँ और बहुत मतलब खुशी हूँ। और निचलोदा के सभी डॉक्टरों और उनके टीम को धन्यवाद देना चाहता हूँ और सभी लोग से आग्रह करना चाहता हूँ कि मेरे तरह अगर कोई भी परेशानी, अगर इस तरह का परेशानी हो तो आप कृपा करके निचलोदा में इलाज करवाएं।